दोस्तों मुझे बोला गया था कि जब भी हिचकी आए और तो वीडियो को फटाक से रिकॉर्ड करना है। तो देखो मैं कैसे हूँ, मेरा मतलब मैं जैसी थी वैसे ही मैंने मोबाइल को उठा लिया और वीडियो रिकॉर्ड करना चालू कर दिया, क्योंकि मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो था कि जब मुझे हिचकी आए मैं उसे रिकॉर्ड करूँ और आप तक पहुँचाऊँ। तो मैंने कहा कि इससे अच्छा मौका कहाँ मिलेगा, हिचकी आ रही है रिकॉर्ड कर लेते हैं। ये रियल हिचकी है, कब से आ रही थी, मैं बहुत परेशान भी हूँ, गला दुखने लगा है। तो बस चलो पढ़ो पढ़ो। यहाँ पे बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, यहाँ पे ये भी पढ़ रहा है। कल इन लोग का एग्जाम है और इससे इनकी होती है पिटाई। पिटाई नहीं, माना झूलू। अरे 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 माना झूलने चलो लिखो जल्दी, बात नहीं करते बेटा। हाँ फट जाएगी नोटबुक। हिचकियाँ लेना बंद करोगे थोड़ा? अब पानी पियो तो बंद होगा, पीती होगी। पी लो ना पाउडर से, अदर खेल लो। ये लो, इसमें पानी है, पी लो। ऐसे नहीं पीते, इससे खोगे पी लो, ऐसे नहीं खोते। अरे वाले लाओ ही खा लाओ तो इधर हिचकियाँ लेना थोड़ा मन करोगे। थैंक यू। लेना बंद कर ली। मेरे होंठ पे छाले पड़ गए हैं, देखिए। दिखाओ मम्मा, ये देखो। ये मधुरा मारा था ना तब का ये बहुत दर्द हो रहा है मुझे। और पानी पी लो। ये पेपर पैक भी करते हैं ना। खराब देखने का नहीं और रहने का। तुमको चाहिए पिटाई, तब सीरियस होके बैठोगे। देखो अब मैं यहाँ पे इंड करती हूँ, क्योंकि मैं पैर से नहीं छूते हैं। मैं अगर मोबाइल में लगी रहूँगी तो लोग नहीं पढ़ते हैं, तो इसलिए मैंने बस, मेरा मकसद था आप तो दिखाना, मैंने दिखा दिया। बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रहा था इस चीज़ के लिए, तो एंजॉय कीजिए। जो भी हिचकी वीडियो देखना चाहते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर लाइक सब्सक्राइब करो, चैनल को लाइक करो। अगर आपको ये वीडियो पसंद है, चैनल को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। मैं खा रहा हूँ। जब मैं किचन में शीट मारो, एक आई शीट मारो। See you tomorrow. बाय बाय टीचर, शीट मारो।